हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं टीम एविएटर्स। और आज मैं बात करूंगा दो बातें। पहली बात है कि एक्टिवा का जो है हमारा जो है इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है और जो कंप्लीट होने वाला है, जो आप लोग इस वीडियो में देख लेंगे। और आपको इस वीडियो में स्टार्टिंग में टाइम लैप्स मिला होगा जो कि बहुत ही शानदार है। और दूसरी बात यह है कि मैं जा रहा हूँ एक ट्रिप पे, जो कि वो हाइड रहेगी और आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा। बस ये ट्रिप जो है आपकी बहुत शानदार जगह पे है और मैं यहाँ पे 1 साल या 2 साल में रह चुका हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि वहाँ पे क्या क्या हम लोग फ़न करते हैं। और हमारी वीडियो पे बने रहिए, आप लोगों को कुछ एक्साइटिंग सी चीज़ दिखाते हैं। ओके।